नमस्कार दोस्तों, वीनू किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे पुलाव। पुलाव बनाने के लिए मैंने एक कटोरी बासमती चावल लिए हैं। आप कोई से भी चावल ले सकते हो अपने घर में जो अवेलेबल हो। और ये मैंने लिए 2 लौंग, थोड़ी सी हींग और 2 तेज पत्ते। चावल बॉईल करने के लिए मैंने आधी भगोनी पानी चढ़ा लिया है, तो इसमें हम ये डाल देंगे और एक बॉईल आने देंगे पानी में, जब तक हम चावलों को धो के तैयार कर लेंगे। तो इसमें पानी डालेंगे और इनको थोड़ा सा हाथ से इस तरह से रब करते हुए हम धो लेंगे। ज़्यादा हार्डली रब नहीं करना इनको, नहीं चावल टूट जाएंगे। तो इस तरह से रब करेंगे और इनका पानी निकाल देंगे। अब जब तक पानी में बॉईल आ रहा है, हम चावलों को इसी तरह से छोड़ देंगे और फिर उस पानी में डाल देंगे। अब पानी में बॉईल आ गया, हम चावल डाल देंगे इसमें। और चावल थोड़ा केयरफुली डालना, क्योंकि पानी गर्म है, कहीं अंदर छींटे ना जाए। तो इस तरह से हम चावल डाल देंगे पूरे और इनको एक बार चम्मच से मिक्स कर देंगे और बॉईल होने देंगे। चावल को अच्छे से हम बॉईल कर लेंगे, जैसे चावल बॉईल करते हैं। और इसमें 1 चम्मच नमक भी डाल देंगे हम, क्योंकि चावल हम पुलाव के लिए बॉईल कर रहे हैं, तो नमक डालना बहुत ही ज़रूरी है, जब भी ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो मैंने यहाँ डाल दिया और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसको मीडियम आंच पे या हाई आंच पे हमें बॉईल करना है, बस आप कैसे भी गैस रखो। तो इसको बॉईल कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे चावल पक गए हैं और इस तरह से हम देख लेंगे इनको। तो चावल बिल्कुल पिस रहे हैं अंगुली के बीच में। तो अब हम इनको छान लेंगे। तो ये चावल वाला छलनी मैंने ले ली है, छानने वाली। गैस बंद कर देंगे और इसमें इस तरह से चावल डाल देंगे और नीचे भगोनी लगा लेंगे, ताकि पानी भगोनी में ही जाए। बस अब इनको ठंडा होने देंगे, जब तक हम सब्जियां तैयार कर लेते हैं। अब हमने पुलाव के लिए सब्जियां काट के तैयार की हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी गाजर, थोड़े से मटर, थोड़ी सी गोभी, फूल गोभी है ये। आप कोई भी सब्जी घर में अवेलेबल हो वो सब्जियां ले सकते हो, जो पसंद करते हो। यहाँ मैंने 2 हरी मिर्च ली हैं, 1 लाल मिर्च ली है गीली वाली, 1 टमाटर, 1 प्याज और थोड़ा सा जीरा लिया है। कढ़ाई में मैंने तेल चढ़ा दिया गर्म होने के लिए। इसमें हम जीरा डाल देंगे और जीरे को तड़कने देंगे। जैसे जीरा तड़क जाएगा, इसमें हम प्याज और हरी मिर्च डाल देंगे। ये देखिए जीरा तड़क गया। अब इसमें प्याज और हरी मिर्च दोनों डाल देंगे। इनको हल्का सा फ्राई करेंगे आधा मिनट के लिए, 30 सेकंड के लिए, और फिर बाकी की सब्जियां इसमें डाल देंगे। और इसमें गोभी, मटर और गाजर भी डाल देंगे। टमाटर हम थोड़े से बाद में डालेंगे। इसमें मैंने तेज पत्ता, लौंग पहले ही डाल दी थी। अगर आप चावल में नहीं डालो तो तड़के में भी डाल सकते हो, उससे बहुत ही टेस्ट आ जाता है। हम बॉईल करते टाइम डालते हैं तो और भी उसका फ्लेवर आ जाता है चावल में। अब इसको 1 मिनट के लिए ढक के हम पकने देंगे। ये देखिए 1 मिनट हमने इसको पका लिया कवर करके। और अब इसमें हम टमाटर भी डाल देंगे और नमक भी डाल देंगे। और ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करेंगे हम सब्ज़ी को, ज़्यादा सॉफ्ट पुलाव में अच्छी नहीं लगती, थोड़ी सी हम वैसे ही रखेंगे। तो इसमें हम आधा चम्मच नमक डाल दें, क्योंकि नमक हमने पहले चावल में भी डाला है, तो उस हिसाब से नमक डालना। और चावल मैंने जब छलनी में छाने थे तो उसमें ऊपर से पानी नहीं डाला था। कई लोग उसमें पानी डाल देते हैं तो नमक निकल जाता है। अब इसको थोड़ी सी देर के लिए, यानी 30 सेकंड के लिए और आधा कवर करके और पका लेंगे थोड़ा सा। तो आधा मिनट और पका लिया हमने इसको। अब इसमें हम एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए सब्जियां लगभग पक गई। हमें इसको 90% पकाना है, 100% नहीं पकाना सब्जी को, क्योंकि टेस्ट नहीं आता अच्छा पुलाव में, फिर और ज़्यादा पक जाती है सब्जी। और इसमें ये चावल जो हमने बॉईल करके रखे थे ये इसमें डाल लेंगे। देखिए आप चावल कितने खिले खिले हैं और बहुत ही अच्छी खुशबू और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ गया है। इसमें लौंग और इलायची वो डाला था हमने इसमें। अब हम गैस को बंद कर देंगे और चावल इस तरह से फैला देंगे और इसको ढक के 1 मिनट के लिए छोड़ देंगे ऐसे ही। ये देखिए 1 मिनट हो गई है। अब इसका कवर हटा देंगे हम।
और ढक्कन हटाने के बाद इसको आराम से मिक्स करेंगे इस तरह से। बहुत ही खिले खिले से बनते हैं ये पुलाव और बहुत ही टेस्टी बनता है। और सिंपल सा तरीका मैंने बताया, एकदम सिंपल, जो हम डेली में बनाते हैं और सुबह नाश्ते में या फिर हल्का खाने का मन हो जब भी आप इसको बना सकते हो। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें मैंने आधा नींबू भी डालना है, ये आधा नींबू इसमें डाल लेंगे, इससे बहुत ही अच्छा खट्टा मीठा सा टेस्ट आ जाता है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये लीजिए, हमारे पुलाव बनके तैयार हैं। अब ये सर्व करने के लिए तैयार हैं बिल्कुल। और इसमें आप सॉस डाल के, कोई भी चटनी डाल के या वैसे दही डाल के भी खा सकते हो, बच्चों को दही डाल के खिला सकते हो। बहुत ही टेस्टी बने हैं, एक बार जरूर ट्राई करना दोस्तों। अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।